कप सिरप पीने से लोगों की मौत हो रही है। राजस्थान और मध्य प्रदेश में खांसी के सिरप के जानलेवा होने के 3 मामले सामने आए हैं। तो अभी हाल ही में मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में कप सिरप पीने से 9 में से 7 बच्चों की मौत हो गई और ये संख्या मध्य प्रदेश और राजस्थान जैसे शहरों में बढ़ती जा रही है। मध्य प्रदेश में अब तक 9 बच्चों की मौत हो चुकी है। परासिया विकास खंड में अभी तक 9 बच्चों की मौत हो गई है जी। तमिलनाडु में हुए टेस्ट के हिसाब से पता लगाया गया है कि इस कफ सिरप में डाई इथाइलिन ग्लाइकोल नामक खतरनाक केमिकल्स पाया गया है। रिपोर्ट के अनुसार पता चला है कि ये दवा केसन फार्मा नामक कंपनी बनाती है, जो कि पहले से ब्लैक लिस्टेड है। और तो और ये दवा लैब टेस्ट में 40 से भी ज्यादा बार फेल हो चुकी है। लेकिन यहाँ पे मैं सवाल पूछना चाहूंगा अपने देश के हेल्थ मिनिस्टर श्री जगत प्रकाश नड्डा जी से, इस दवा को मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना के तहत मासूम बच्चों में क्यों बांट दी? मुझे एक बात ये समझ में नहीं आ रही है कि जब भी हमारे देश में कुछ होता है तो हमारे इंडियंस को अपनी जान गंवानी पड़ती है।